दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर अंकित गौतम। आप देख रहे हैं डॉक्टर अंकित गौतम चैनल। आज के वीडियो में हम बात करेंगे बच्चों की खांसी के बारे में। खांसी बच्चों में एक आम समस्या है, लेकिन इसे नजरअंदाज करना ठीक नहीं है। वीडियो में हम जानेंगे बच्चों की खांसी के बारे में, क्या लक्षण होते हैं बच्चों की खांसी के, बचाव के घरेलू उपाय क्या हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। बच्चों में खांसी के कई कारण हो सकते हैं। सर्दी, जुकाम, फ्लू या एलर्जी, गले में संक्रमण, हवा में प्रदूषण। अगर खांसी एक हफ्ता से ज्यादा समय तक खांसी बनी रहती है तो डॉक्टर से संपर्क करें। बच्चों में खांसी के साथ ये लक्षण दिख सकते हैं: बुखार, सांस लेने में तकलीफ, सीने में जकड़न, थकावट, गले में दर्द। अगर बच्चा रात में ज्यादा खांसता है या खांसते वक्त सीने में दर्द बताता है तो तुरंत ही डॉक्टर को दिखाएं। बच्चों की खांसी कम करने के लिए घरेलू उपाय भी कर सकते हैं। 1 साल से बड़े बच्चों के लिए गुनगुना पानी और शहद डालकर उसे पिला दीजिए। शहद गले को आराम देती है। तुलसी और अदरक का गट्टा को पानी में उबालकर दिन में 2 से 3 बार पिए। तीसरा है हल्दी और दूध। हल्दी का दूध गरम बच्चों की खांसी को आराम देता है। स्टीम थेरेपी, बच्चे को भाप लगवाएं, गले में जमा बलगम निकल जाए। अगर ये लक्षण दिखें तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। खांसी के साथ सांस लेने में दिक्कत हो रही हो, खांसी को 1 हफ्ते से ज्यादा हो गया हो, खांसी में खून आए, तो दोस्तों ये थे बच्चों के खांसी के कारण, लक्षण और घरेलू उपाय। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल डॉक्टर अंकित गौतम को सब्सक्राइब करें। इसी तरह बच्चों की सेहत के लिए जानकारी लाते रहेंगे। आप हमारे साथ बने रहिए। जब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। आज के लिए इतना ही। थैंक यू।